गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। आज आपका ईवीएस में ये एक टेबल दी गई है, कंप्लीट दैट टेबल। इसमें आपको बेबीज़ और एनिमल्स के नेम दिए गए हैं, इनको आपको कंप्लीट करना है। जहाँ पर बेबीज़ का बैलेंस रखा गया है उसमें बेबीज़ का भरना है, और एनिमल्स का बैलेंस दिया गया है उसमें एनिमल की साइड बैलेंस दिया गया है, उसमें एनिमल का नेम भरना है। तो इसमें आप सिटी में आपको खुद को ही भरना है, इसके कौन किसकी मदर है और कौन किसके बेबी है। ओके, आपको अब मैं समझा रही हूँ, आप जानते हैं। इसमें देखिए कंप्लीट द टेबल, इधर आपका नाम दिया गया है बेबीज और दूसरी साइड दिया गया है एनिमल्स। तो आप आगे देखिए, इसमें दिया गया है CHICKEN चिकन। चिकन के आगे आपका बैलेंस रखा गया है, तो आपको इधर एनिमल्स की साइड इसकी मदर का नाम लिखना है। आगे दिया गया है PUPPY पप्पी। पप्पी का एनिमल कौन है, इसमें इसकी मदर का नाम देना है। इधर की साइड इधर बैलेंस छोड़ के इधर लिखा गया है DUCK डक। इसमें डक का बेबी कौन है, इसमें आपको ये बताना है। आगे KITTEN किटन, इसमें आपको किटन दिया गया है। किटन के आगे इसका किटन का एनिमल, इसकी मदर कौन है वो बताना है आपको। आगे दिया है FOAL फोल। फोल की मदर कौन है, इसका एनिमल। तो आपको इनको फिल करना है और करके आपको नोटबुक भेजनी है। थैंक यू।